खांसी की समस्या आपकी खत्म हो जाएगी। अब बच्चों को खांसी हो जाए तो क्या करें? तो ऐसे में मैं दो नुस्खा आपको बताती हूँ। एक अनार का जूस लीजिए, उसमें थोड़ा सा अदरक का जूस मिलाइए और थोड़ा सा काला नमक, इन तीनों को मिला करके गर्म करिए और हल्का गुनगुना रहे तभी 1 चम्मच के लगभग बच्चे को पिला दीजिए। बहुत ही इफेक्टिव है, बहुत ही अच्छे से इससे आराम मिलता है बच्चों को।